दोस्तों, अगर आपका मोबाइल काफी पुराना हो गया है जिसके कारण आपके मोबाइल का साउंड पूरा का पूरा समाप्त हो चुका है, आप अपने मोबाइल के अंदर कोई भी वीडियो या ऑडियो सुनते हैं तो सही से सुनाई नहीं देता है, तो आप थोड़ा टाइम निकालकर मेरे इस वीडियो को देख लीजिएगा। आप बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल के साउंड को काफी ज्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो आप सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं टेक्निकल वीडियो लेकर इस चैनल पर आते रहता हूं। और साथ ही साथ इस वीडियो को भी दबा के लाइक कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम लोगों को अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। देन जैसे ही मोबाइल के प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा ना, तो यहाँ पर सर्च बार देखने को मिल जाएगा। तो इस पर क्लिक करके हम लोगों को यहाँ पर सर्च कर देना है साउंड बूस्टर। जैसे ही साउंड बूस्टर लिखकर सर्च करेंगे ना, तो हम लोगों के सामने बहुत सारे एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। पर हम लोगों को साउंड बूस्टर का ये वाला एप्लीकेशन अपने मोबाइल के अंदर इंस्टॉल करना है। चलिए, मैं पहले से इंस्टॉल करके रखे हुआ हूँ, तो ओपन पर क्लिक करके आप लोगों को बारीकी से बता देते हैं। दोस्तों, जैसे ही ओपन पर क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पर हम लोगों को अलाउ परमिशन देना होगा। तो चलिए अलाउ परमिशन दे देते हैं। अब दोस्तों, ये एप्लीकेशन हाफ ही ओपन होगा। तो यहाँ पर देखिएगा सेटिंग का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पर सेटिंग का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सेटिंग पर हम लोगों को क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर शो वॉल्यूम कंट्रोल ऑन रहेगा, इसके बाद नॉन यूनिफॉर्म बूस्ट भी ऑन रहेगा, और सबसे नीचे मैक्सिमम अलाउ बूस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो इस पर क्लिक कर देना है। अब आप लोग यहाँ पर 70 से 80% अपने साउंड को इंक्रीज कर सकते हैं। चलिए, मैं 80% वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ, इसके बाद बैक आ जाता हूँ। अब मैं आप लोगों को आवाज टेस्ट करके, यानी कि साउंड टेस्ट करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। चलिए बैक आते हैं। अब अपने मोबाइल के अंदर कोई भी वीडियो को ओपन करते हैं। अब दोस्तों, मैं यहाँ पर देखिए अपने मोबाइल के साउंड को फुल कर देता हूँ। अब देखिए, मैं अपने मोबाइल के साउंड को इंक्रीज करता हूँ। अब सुनिएगा मेरे मोबाइल का साउंड कितना बढ़ जाएगा। आप लोग देख सकते हैं मेरे मोबाइल का साउंड कितना ज्यादा इंक्रीज हो गया है। यहाँ पर 30% 33% ही बढ़ाया है, तो मेरे मोबाइल का साउंड काफी ज्यादा बढ़ गया है। अगर मैं यहाँ से 60% या चलिए मैं 50% करता हूँ, और इसके बाद फिर से आप लोगों को सुनाता हूँ। आप लोग सुन सकते हैं मेरे मोबाइल का साउंड काफी ज्यादा इंक्रीज हो गया है। इसलिए आप लोग भी अपने मोबाइल के साउंड को यहाँ पर 90 या 100% नहीं कीजिएगा। हो सकता है आपके मोबाइल का स्पीकर भी फट सकता है। तो आप लोग अपने हिसाब से यहाँ पर साउंड मैनेज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग अपने मोबाइल के साउंड को काफी ज्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। आई होप दोस्तों कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्त लोगों के पास जरूर शेयर कर दीजिएगा, ताकि वो भी इस ट्रिक को सीख सके और अपने मोबाइल के साउंड को इंक्रीज कर सके। फिर से मिलेंगे नए टेक्निकल वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।